एक गांव में रहती थी चुन्नी, जो थी बड़ी चालाक और शरारती बिल्ली। चुन्नी को सबसे ज्यादा मजा आता था खाना चुराने और लोगों को परेशान करने में। एक दिन चुन्नी ने सोचा कि क्यों ना गांव के हलवाई की दुकान से मिठाई चुराई जाए। हलवाई बना रहा था गर्म गर्म जलेबियां। चुन्नी चुपचाप दुकान के पीछे जाकर छिप गई। जैसे ही हलवाई जलेबियां ठंडी करने गया, चुन्नी ने मौका देखा और छलांग लगाई। लेकिन ओहो, जलेबियां इतनी गर्म थीं कि चुन्नी के पंजे जल गए। वो म्याऊं म्याऊं करते हुए इधर उधर भागने लगी। हलवाई ने आवाज सुनी और हंसते हुए कहा, चुन्नी, चोरी करना आसान नहीं है। उस दिन से चुन्नी ने मिठाई चुराने की कोशिश बंद कर दी। अब वो गांव के बच्चों के साथ खेलती और उनसे बिस्किट मांगकर खाती। तो दोस्तों, याद रखिए, जो चीज आपकी नहीं है उसे पाने की कोशिश करना कभी कभी मजेदार हो सकता है, लेकिन अक्सर ये परेशानी में डाल देता है।